पश्चिम बर्दवान का चुनाव चुटपुट हिंसा लाठीचार्ज आरोप प्रत्यारोप के साथ शांतिपूर्ण ही रहा। कहीं बीजेपी ने टीएमसी पर हमले का आरोप लगाया तो कहीं टीएमसी ने बीजेपी और केंद्र वाहिनी पर। कहीं सेंट्रल फोर्स को वोटर्स की मदद करते हुए देखा गया तो कहीं लाठीचार्ज करते। इन सब के बीच कुछ गायब था, वो था कोरोना का डर। जी हाँ, आज ही मद्रास हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को फटकार लगाई है, पर न हमारा इलेक्शन कमीशन जागरूक है, न सरकारें और न हम आप। लगभग तमाम बूथों पर सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ती देखी गईं। हम बाइट दे रहा, मेरा लड़का चोट हुआ, मेरा आदमी है, ठीक है ना। उसको निकालो, उसको निकालो, आप तो वो तो निकल नहीं रहा। आप डायरेक्ट कोलकाता से बात नहीं कर सकते, आप हमारे असिस्टेंट कमांडर, हमारे जो आईसी है उनसे बात करो। বাছুরটা বাছুরের মাথায় আছে বাড়ি কি হয়েছিল বাড়িতে লাঠি চালছে কি হয়েছিল আমি বলছি ওরা দৌড়ে আসার পর বাচ্চাগুলো কোন দিকে দৌড়ে গেছে কে জানো আমার দরজা লাগা ছিল হ্যাঁ ধাই করে এসে লাঠি মারলো দরজায় তারপর আমি এখানে গোবরটা ফেলছি এমনি তাকিয়ে দেখলাম তখন আমাকে দেখে ওরা সরে গেল কারা ওই পুলিশগুলো যারা এসেছিল তেড়ে নিয়ে আসছিল বন্দুক নিয়ে নিয়ে আর আমি ওই গোবরটা বাছুরটার কাছ থেকে এনে এখানটায় ফেলছিল। আর কি হয়েছিল আর কি সবারই বাড়িতে দরজা গুলো ঠিলে ঢুকছে ছেলেগুলোকে ধরবো বলে ছেলেগুলো ঝাড়ে এলাম হয় নাই কিছু না আমাদের এখানে শান্তি কোনো। আপনার নাম? আমার নাম রেখা দে। বাইরে এখান থেকে বলে দাঁড়িয়ে ভূতে ভিতরে ঢুকতে পারি। আপনি সোজা গিয়ে ডান দিকে যাবেন, হ্যাঁ দাবি করেছেন যে যাতে অভিযুক্তদের গ্রেফতার করা যায়। আরো একবার কথা বলার চেষ্টা করবো। चार घंटा से खड़ा है आदमी यहाँ। हुआ क्या बताइएगा तब ना। बोल रहा हूँ मशीन खराब है, कुछ पता चलेगा तब तो मशीन खराब है, नहीं वोटिंग नहीं हो रहा है। आदमी पानी चढ़ा के खड़ा हुआ है। बोलिए, पानी चढ़ाया हुआ आदमी है, खड़ा हुआ क्यों खड़े आप? बोल रहा वोटिंग खराब है, मशीन तो कहाँ से होगा? बोलिए, आवाज से आदमी खड़ा हुआ है वोटिंग के लिए आए जी। कितना नंबर पार्ट है ये? 107। 107? हाँ, बोल 107 108 सब में बोल बता रहा है कि मशीन खराब है। ये हाजी कदम स्कूल? जी हाँ, हाजी कदम स्कूल है। क्यों, क्या हुआ, क्या हुआ? बहुत रोक रहा है, मशीन तो दो जगह खराब हो गया है, वो यहाँ खराब है, दो वहाँ खराब हो गया है। Thank you.
কটার সময় আরম্ভ হবে? কটার সময়? 7টা। লে যাও স্কুটি হটাও। মন্ডল দা, তিনি পোলিং এজেন্ট আয়া হ্যাঁ, ও মিল নাই রা থা বলে পুছ লেনা থাকবো। তিন আরে বুম তো प्रेस है सर, प्रेस है। 98A है। 98A।
আমাদের দুজন কার্যকর্তা তাদেরকে 25-30 জন মিলে এখানে মারা হয়, কোনো কারণ ছাড়া বিজেপি করার অপরাধে রাস্তায় ফেলে মারা হয়। এই জিনিসটার তীব্র প্রতিবাদ আমরা করছি সকাল থেকে। আমি চেয়েছি এটা পিসফুল ইলেকশন হোক, গণতন্ত্রের উৎসব, মানুষ খুব শান্তিপূর্ণভাবে গণতন্ত্রের উৎসবে যোগদান করুক। কিন্তু কন্টিনিউয়াস আমি দেখছি এরকমভাবে প্ররোচিত করা হচ্ছে, বারবার অশান্তির বাতাবরণ তৈরি করার চেষ্টা হচ্ছে। এরপর যদি এই পরিস্থিতি আরও অবনতি হয় তার জন্য তৃণমূল কংগ্রেসের নেতৃত্ব দায়ী থাকবে। উৎপল সিনহার নেতৃত্বে দাঁড়িয়ে থেকে উৎপল সিনহা মেরেছে ছেলেগুলোকে, ওখানকার তৃণমূলের ব্লক প্রেসিডেন্ট। অবশ্যই আমি জানিয়েছি, নির্বাচন কমিশনে জানিয়েছি, সবাইকে জানিয়েছি, আমি নিজেও খুঁজছি উৎপল সিনহা কোথায়। পোলিং এজেন্ট বসে আছে বা অন্যান্য যারা তাদের সর্বত্রই হচ্ছে। কি নাম তোর? এইসব নানা রকম সর্বত্রই হচ্ছে। এই একটা বুথে প্রথম কমপ্লেন। এই বুথে কি আপনার সঙ্গে আপনি যখন ঢুকলেন তখন ক্যান্ডিডেট ছিল, আপনি দেখলেন এরকম কিছু? আমার সাথে দেখা হয়নি, আমি যখন ভেতরে ঢুকলাম তখন সমস্ত এজেন্টরাই কমপ্লেন করলো। আপনি এই বিষয়ে কাউকে অভিযোগ করছেন নির্বাচন? আপাতত পোলিং অফিসারকে বলুন। গুন্ডা নিচে নামাবে, এটা কারা আছে? এটা কি সর্বত্রই হচ্ছে নাকি? আমি তো এই বুথে পেলাম কমপ্লেনটা, নিশ্চয়ই সর্ব। ওভারঅল এখানে এখনো পর্যন্ত কিরকম ভোট চলছে? ইভিএম বা কোনো রকম অশান্তির কিছু? অনেক কিছু ইভিএম খারাপ, তাই সকাল থেকে গোটা 30 ইভিএম খারাপ ছিল। এখনও অনেকগুলো ইভিএম ঠিক হয়নি, বুথ নম্বর 33 ঠিক হয়নি, 107 ঠিক হয়নি, 123 ঠিক হয়নি। कैसा लग रहा है, क्या एक्सपीरियंस? बहुत एक्साइटेड है कि फर्स्ट टाइम दे रहे हैं, वोट दे रहे हैं, अपना लोकतंत्र, अपना मंत्री चुन रहे हैं, यहाँ पर अच्छा लग रहा है, बस यही। क्या मुद्दा है मात्र सिर में, क्या है कि क्या दिमाग में मुद्दे को लेकर के अभी वोट देने आ रहे हैं? क्या मुद्दा तो कुछ है नहीं, बस सबको चांस देना चाहिए, एक बार सबको चांस देना चाहिए। सुबह सुबह हम लेकर के क्या मन में क्या है, मैंने किस मुद्दे को लेकर के आप वोट देने जा रहे हो? अच्छा, इससे पहले कब आपको वोटर कार्ड कब बना था और पहली बार देने? पहली बार अभी वोट देने का मौका मिल रहा है, तो आगे क्या ऐसे नए वोटर जो है उनको क्या बोलना चाहेंगे कि क्या? अच्छा एक्सपीरियंस है और विकास के मुद्दे पर मैं वोट देना चाह रही हूँ, तो आई थिंक सबके अपने अपने ओपिनियंस होते हैं उस हिसाब से, और मेरा फर्स्ट है तो मेरा फर्स्ट है। और आगे बढ़ा कैसा लग रहा है, क्या एक्सपीरियंस है? अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, जल्दी वोट हो जाएगा। किस मुद्दे को लेकर के यहाँ पे क्या मुद्दा होगा, आपके मन में क्या है कि किसको वोट देना है, जो क्या सोच करके आए? इंडिया में वेस्ट बंगाल में डेवलपमेंट सबसे कम है, यहाँ पे मतलब बहुत कुछ होना चाहिए जो हम एक्सपेक्ट करते हैं गवर्नमेंट से, तो बस इसीलिए सोच रहे हैं कि बस डेवलपमेंट चाहिए, तो सरकार डेवलपमेंट कर सकती है, इस बार बताना है। अगर आप नॉन वेज खाने के शौकीन हैं, तो चले आइए कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट, और अगर वेज खाने के शौकीन हो तो फिर अरे कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट और कहाँ, क्योंकि नॉन वेज हो या वेज, स्वादिष्ट खाने का एक ही ठिकाना कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट। यहाँ आपको नॉन वेज डिशेज में चिकन बिरयानी, मटन बिरयानी, चिकन तंदूरी, चिकन कबाब, चाइनीज चिकन क्रिस्पी, चिकन मंचूरियन जैसे टेस्टी डिशेज मिल जाएंगे, और वेज की तो क्या बात है, पनीर हांडी, पनीर टिक्का, पनीर बटर मसाला, पनीर दो प्याजा, वेज हांडी, वेज कीमा मसाला और भी बहुत कुछ, तो भूल ना जाना आज ही कोलकाता रॉयल फैमिली रेस्टोरेंट आना, घोड़ाई रोड नियर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, कॉन्टेक्ट नंबर 8824875790। आप SSC बैंक और रेलवे की कोचिंग करना चाहते हैं, तो आपकी समस्या के समाधान के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं एम्बिशन कोचिंग इंस्टीट्यूट अंडर आसनसोल एम्बिशन एजुकेशन वेलफेयर सोसाइटी, जहां आपको मिलेंगे दिल्ली और पटना के बेस्ट टीचर्स। यहां आप तब तक फ्री डेमो क्लासेस अटेंड कर सकते हैं जब तक आपको सेटिस्फेक्शन ना हो, तो देर किस बात की, आज ही संपर्क करें। हमारा पता है एम्बिशन कोचिंग इंस्टीट्यूट अंडर आसनसोल एम्बिशन एजुकेशन वेलफेयर सोसाइटी, सूर्यसेन पार्क, कुमारपुर, ऑपोजिट मनोज सिनेमा हॉल, चिटी रोड वेस्ट, आसनसोल 713301।
ध्यान रहे हमारे यहाँ एडमिशन शुरू हो चुका है और न्यू बैचेस 8 मार्च से शुरू होने वाले हैं। एम्बिशन कोचिंग इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स को कई तरह की फैसिलिटी दी जाती है, जैसे एसी रूम एंड वीडियो क्लासेस, टाइपिंग फैसिलिटी एंड ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, फ्री लाइब्रेरी फैसिलिटी फॉर स्टूडेंट्स। तो जल्दी से हमारा कॉन्टैक्ट नंबर नोट करें, 0341-225-3223 एंड 8207297826। जब बात हो बिरयानी की तो मुंह में आ जाए पानी, याद आए बस एक ही नाम, अरसलान किंग ऑफ बिरयानी, क्योंकि जायके के साथ कोई समझौता नहीं। आज ही अपने और अपने परिवार के साथ आए अरसलान और लुत्फ उठाए लजीज बिरयानी के साथ ढेरों डिशेस का। यहाँ आपको बिरयानी की अलग अलग वैरायटीज के साथ चिकन और मटन के ढेरों डिशेस और वेज आइटम्स भी मिल जाएंगे। तो आज ही आए अरसलान किंग ऑफ बिरयानी, आसनसोल नियर बसिन बाजार। लेडी स्फीयर की एक्सक्लूसिव शोरूम स्टाइल, ए हाउस ऑफ फैंसी लेडीज वेयर, महिलाओं का पसंदीदा शोरूम स्टाइल, ए हाउस ऑफ फैंसी लेडीज वेयर, नए डिजाइन की कलेक्शन, लेटेस्ट स्टाइलिश फैंसी ड्रेसेस, वो भी बाजार से वाजिब दरों पर, है एक्सक्लूसिव सूट पीस, लहंगा, ब्राइडल वेयर। और रेडीमेड ड्रेसों का संभार, सब एक से बढ़कर एक स्टाइल में, तो फिर इस बार ईद में छा जाए इसराइल के कलेक्शन सपना, इसराइल अ हाउस ऑफ फैंसी लेडीज वेयर, बस्तीन बाजार रोड आसनसोल, कॉल 760-2923। कुल्टी और बाराबनी विधानसभा में चुनाव शांतिपूर्ण रहा, कहीं कोरोना का ख्याल रखते हुए सैनिटाइजर और ग्लव्स देते हुए देखा गया तो कहीं इसकी कमी की लोगों ने शिकायत भी की। कब दिए वोट? 9 बजे। तो क्या आप रोजा में हैं? जी। तो किस तरह का कोई दिक्कत हुआ? नहीं, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तो वोट देने गया तो भीड़ काफ़ी था? हाँ, काफ़ी था। तो मास्क सैनिटाइजर वगैरह सब? जी जी सर। तो पहली बार आप दिए हैं वोट? जी। तो कैसा लग रहा वोट दे करके? अच्छा लग रहा है। आपका नाम? निशाद। वार्ड नंबर 66 और बूथ नंबर 65। यहाँ पर वोटिंग कैसा चल रहा है अभी? यहाँ पर वोटिंग शांतिपूर्ण रहा अभी तक और अच्छा है। अभी तक कितना परसेंटेज हो गया यहाँ पर वोट? लगभग 65 के आसपास हुआ है अभी। और वोटिंग बहुत ही अच्छे चल रहा है, किसी तरह का कोई दिक्कत या सुविधा? कोई दिक्कत नहीं, कोई असुविधा भी नहीं है, यहाँ पर सब शांतिपूर्वक वोट दे रहा है। अच्छा, अभी फिलहाल 60% अभी तक वोट पड़ चुका है। इतना गर्मी बावजूद भी पब्लिक में इतना उत्साह है वोट देने के लिए कि सुबह से सब लाइन में लग के अपना अपना वोट देकर अच्छा से वोट सब दिया है। अच्छा, यहाँ पर मास्क सैनिटाइजर का व्यवस्था है? मास्क सैनिटाइजर का व्यवस्था है, पोलिंग बूथ के अंदर है। में इलेक्शन हो रहा जी, तो आप वोट देने गए? जी हाँ, वोट देने गए। किसी तरह का कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं हुई। अच्छा, बूथ में मास्क और सैनिटाइजर की व्यवस्था है? हाँ, हर चीज की व्यवस्था है। सोशल डिस्टेंस की पालन हो रही है? जी हाँ। वोटिंग कैसा चल रहा है यहाँ अभी? बहुत अच्छा चल रहा है, शांतिपूर्वक काम हुआ है। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद सिराजुल हक है। अभी वोट देने जा रहे हैं? आप वोट देने जा रहे हैं। तो वोट देने में कुछ लग रहा आपको असुविधा हो रहा? कहीं गर्मी भी बहुत ज़्यादा है? बहुत ही गर्मी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, 39 डिग्री गर्मी इस बार है। कितना नंबर वार्ड है ये? 66 नंबर वार्ड है। अब बूथ नंबर? बूथ नंबर 55 है मेरा। अच्छा, अभी वोट देने जा रहे हैं? अभी जा रहे हैं वोट देने के लिए। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद आमिर है। बहुत शांतिपूर्वक वोट हुआ है, बहुत सही हुआ है, और यहाँ पर वोट का पोजीशन ठीक है, आराम से दिया है। हम लोग तो दीदी का समर्थक है, दीदी को चाहते हैं पश्चिम बंगाल में, और तीसरी बार आए हो।
অতিরিক্ত কি দিলেন পুরো পরিবারকে এবং গোটা গ্রামকে সাথে নিয়ে ভোট দিচ্ছি যা হয় প্রতিবার নতুন কিছু না নন্দীগ্রামে ভোট দিতে পারেন কিন্তু আপনি এখানে কাজ করেন এরপরে কি মনে হচ্ছে আজকে সপ্তম দফায় বড় দফায় হানাহানি দেখলাম প্রচুর কি মনে করছেন কি বার্তা দেবেন ইলেকশন কমিশন প্রথম দফা থেকে নিজের দায়িত্ব পালন করতে পারেনি দায়িত্ব পালন করতে পারেনি বলে মানুষের মনের মধ্যে আতঙ্ক ক্ষোভ এবং অসন্তোষ প্রকাশ পাচ্ছে এবারের ইলেকশন খুবই ভাইটাল ছিল গোটা পশ্চিমবঙ্গের জন্য করোনা সময়কালে স্বাস্থ্য পরিষেবা শিক্ষা এবং রোজগারের প্রশ্নে গোটা পশ্চিমবঙ্গের সাধারণ মানুষ খুবই বিপর্যস্ত অবস্থায় ছিল সেই জন্য এবারের ভোট আমাদের কাছে খুবই গুরুত্বপূর্ণ ছিল যে ভোটকে শান্তিপূর্ণভাবে করার জন্য ইলেকশন কমিশন পলিটিক্যাল পার্টি এবং কেন্দ্রের সরকার এই তিনটের খুব দরকার ছিল একসঙ্গে অ্যাডজাস্টমেন্টের সাথে এবং দায়িত্বের সাথে কাজ করার সেই কাজ ইলেকশন কমিশন করতে পারছে না ফলে মানুষ তার নিজের ভোট দেওয়ার ক্ষেত্রে কোথাও কোথাও বাধাপ্রাপ্ত হচ্ছে করোনা তো বাড়ারই ছিল সেটা তো বিভিন্ন কারণে কিন্তু করোনা বাড়াটা হচ্ছে সাইন্টিফিক এবং কিছু কিছু আমাদের সচেতনতার অভাব করোনা বাড়ার পর গভর্নমেন্টের যেটা দরকার ছিল একটা বছর সময় পেয়েছিল সরকার এই করোনার সাথে লড়াই করার জন্য একটা বছর সময় পেয়েছিল পরিকাঠামোকে আবার নতুন করে গড়ে তোলার জন্য একটা বছর সরকার তার নিজের কাজ সেই পরিকাঠামো তৈরি করাতে ঠিকঠাক করতে পারেনি ওই জন্য একটা বছর পার হয়ে গেল हमजा कलेक्शन शादी ब्याह और ईद जैसे खास मौके को और भी शानदार बनाने के लिए हमजा कलेक्शन लेकर आया है ढेरों स्टाइल और डिजाइन के लेडीज ड्रेसेस जैसे सलवार सूट गरारा लहंगा घाघरा क्रॉप टॉप वो भी होलसेल प्राइस पर तो इसे कहीं और क्यों जाना हमजा कलेक्शन ही आना हमारा पता है रेल पार कुरैसी मोहल्ला नियर ऑटो स्टैंड चिकन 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 फ्रेश चिकन कहाँ हैदर चिकन और कहाँ हैदर चिकन हमीदनगर बनपुर यहाँ आपको शादी ब्याह या दूसरे कार्यक्रम के लिए क्वांटिटी और क्वालिटी में चिकन मिल जाएंगे तो फिर कहीं और क्यों जाना हैदर चिकन ही आना सही वजन सही नाम चिकन की फेमस दुकान हैदर चिकन हमीदनगर बनपुर कॉन्टेक्ट नंबर 9563178809 एंड 9333112743 आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर एक बात सभी याद रखें कचरा जहां तहां ना फेंके कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है स्वयं जागरूक हो औरों को भी जागरूक करें रिड्यूस रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें सुंदर परिवेश गढ़े स्वस्थ रहे आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है क्लीन आसनसोल ग्रीन आसनसोल আসন্ন বিধানসভা নির্বাচনে আসানসোল উত্তর তৃণমূল কংগ্রেসের প্রার্থী মলয় ঘটককে জোড়া ফুলে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করুন আমাদের 283 নম্বর না কোন বিধানসভা এটা বড়াবনি